स्नो हो रही है बढ़िया। और मैं चैलेंज है गाड़ी लेके जाना। तो भाई एग्जाम दे के आए हैं। हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्नो हो रही है बढ़िया और मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, और पी रहे हैं ठंडी ठंडी कॉफ़ी स्नो के अंदर। हाय हाय हाय, मज़े ही अलग हैं भाई, मज़े ही अलग हैं। अपनी गाड़ी का मेक ओवर हो चुका है, ठीक है, और स्नो हो रही है मज़ेदार। फाइनली भाई, पिछली बार कितना तो नहीं, लेकिन इस बार स्नोफॉल अच्छी खासी हो रही है। क्या हुआ निक्कू, क्या हो गया? Oh my God! Wow! ये देखो भाई, सब वाइट हो चुका है। आओ भाई स्नो देखें। ओ तेरी, देखो भाई देखो, तुम्हें ऊपर स्नो दिख रही है? नहीं दिख रही स्नो? साइड में दिख रही है? नहीं दिख रही है? तो रुको, मैं तुम्हें शीशा नीचे करके अच्छे से दिखाता हूँ, बैक कैमरा करके। ये देखो भाई स्नो, अब दिख रही है बैक कैमरा करके? देख लो भाई, गुड। चलो भाई घर चलते हैं। तो भाई जैसे तुम देख सकते हो, पहले कॉफ़ी यहाँ रख देते हैं। तो जैसे कि तुम देख सकते हो, गाड़ी का हाल ये हो चुकी है, ठीक है भाई। तो स्नो हो रही है। वैसे ये हमारी इस सीज़न की पहली स्नो है, और कल रिसाइकल वाला आना, तो रिसाइकल वाला बिन रख देते हैं वहाँ पे। रिसाइकल बिन रख दिया अंदर। चलो भाई, The next day. ओहो भाई देखो, ग्राउंड लेवल से स्नो, इतनी ज़्यादा स्नो इकट्ठी हो गई है आज। तो भाई चैलेंज है गाड़ी लेके जाना तेरी। चलो भाई चले। लगी ठंड, चिल्ला चिल्ला है। अभी तो कह रहा तेरे पैर की उंगलियां ठर गई हैं। डैशबोर्ड रख के जल्दी, एक ही है डैशबोर्ड रख के एक। अरे तू रख के आता है उसी को, पूरी को, जल्दी आजा। भाई देख रहे हो तुम ठंड? Saskatchewan, this is Saskatchewan। फाइनली अभी आएगा भाई, भाग के देखो। वाह वाह, अभी क्या कह रहा था कि क्या चिल्ला है ब्रो, चिल्ला है, हाँ? देखो देखो, देखते रहो इसे। भाई यही बंदा कह रहा था ना, चिल्ला चिल्ला। शक्ल देखी थी इसकी भी। चलो भाई, अब पढ़ाई करने के बाद मिलते हैं। तो एग्ज़ाम दे लिया, तुम्हारे सामने। कल से स्नो स्टॉर्म चल रहा है, अच्छी खासी ठंड हो रखी है, बढ़िया वाली। तो हमने कहा थोड़ी देर बैठते हैं कॉलेज के अंदर, फिर निकलेंगे। तो एग्ज़ाम था अपना आज, बढ़िया गया है कि सही है। अब निकलते हैं कॉलेज से और दिखाते हैं तुम्हें बाकी का पूरा दिन, बाकी कोर्स। ओए बिग बॉस के चले? तू यार बिग बॉस देख के जरा बैठा हो। टिकट ना दवा दी। चल भाई चलो चलो, गाड़ियां साफ है भाई, किस्मत अपनी अच्छी है। आहो चल, तेरे यहाँ तो फिर भी थोड़ा पहाड़ बना हुआ है। बधाई तेरी इसकी हवा देखियो, हवा देख बहुत कम है, इसको डुबा दे भाई। सुन तो ले। ओ बैन
बच गया बेटे, खोले। डर गया, चल कोई नहीं बा। तो भाई कॉलेज से सीधा स्टोर आ गए हैं। स्टोर आने के बाद मैं तुम्हें बाहर का तूफान दिखाता हूँ आज, रुको। बहुत तेरी देख रहे हो। तो भाई घर आ चुके हैं हम, और आपको दिखाई थी कितनी स्नो थी आज के दिन, कॉलेज वगैरह हर जगह। तो और बने रहो, स्नो भी देखते रहो, और मिलते हैं तुम्हें अगले ब्लॉग में। टिल देन Let me see it, but you let me see it. You won't let me see it.